राकेश, एक चाहिए मुझे लेवल 3 का हेलमेट, 15-16 कार 98 और 3-4 AWM और 20-25 विनर चिकन डिनर चाहिए मुझे अभी। AWM मांग रिया? तेरे बाप ने भी देखा है AWM का सपने? साले तेरे बाप भी कभी टॉप 10 में गया? साले तुम्हारा पूरा खानदान दाल रोटी खा खा के मर गया, तुझे चिकन डिनर चाहिए?